वेल गाइस, आपने कभी सोचा है कि हिकअप यानी हमें हिचकी क्यों आती है? एंड वीडियोस के एंड में एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप हिचकी को कंट्रोल कर पाएंगे विदाउट अ वाटर। एंड उससे पहले वीडियोस को लाइक कर दो, क्योंकि लाइक करने से वीडियोस यहाँ पे सेव हो जाती है। जैसा कि हिचकी, ये बहुत लोगों का कहना है कि किसी के याद करने पे हमें हिचकी आती है, बट ये टोटली रॉन्ग है। हिचकी आने के पीछे ये टोटली कारनामा इस डायफ्राम का है, जो कि हमारे लंग्स के जस्ट नीचे प्रेजेंट होता है एंड ये कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स होते रहता है। बट हम कभी कभी ज्यादा खाना खाने के चक्कर में एक्सेस एयर को भी इनहेल कर लेते हैं, इससे हमारा स्टमच इस तरह थोड़ा सा फूल जाता है एंड देन हमारा डायफ्राम सही से कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स नहीं होता, जिससे हमें हिचकी आती है। बट कुछ लोगों का कहना है कि अगर आप अपने कान और नाक को एक साथ होल्ड करके रखोगे तो आपकी हिचकी कुछ देर में रुक जाएगी।